Hello dear students, in this video I would like to discuss some ingredients of concrete, rows of each material and along with that advantage and disadvantage of concrete. So let's start today's session. As we discussed in previous video, concrete have become a very common material in civil engineering construction and it has established itself to be a universal building material. So, concrete is a blended material of cement, sand, coarse aggregate, and water. So concrete is made up of this four material: cement, sand, coarse aggregate, and water. So first material, cement, it acts as a binding material. Binding material between sand and coarse aggregate. Sand and coarse aggregate. Next one, sand. Sand, it acts as a filler material to remove air entraining in concrete. And reduce the shrinkage in concrete. Similarly, third material, coarse aggregate, it acts as a building block of the concrete. And majorly responsible for strength. And last one, water. When cement react with water, the concrete will become hardened element. तो जैसे कि हमें पता है, कंक्रीट में सीमेंट, सैंड, कोर्स एग्रीगेट और वाटर, इनका जो होमोजीनियस मास है, होमोजीनियस मिक्सचर है, तो उससे कंक्रीट बनता है। तो इस कंक्रीट में जो मटेरियल है, जैसे कि सीमेंट, सैंड, कोर्स एग्रीगेट और वाटर, तो इनका रोल क्या है कंक्रीट में, तो वो हम देखने वाले हैं। तो जैसे कि सीमेंट है, तो सीमेंट का रोल क्या है, जैसे कि सैंड और एग्रीगेट को, कोर्स एग्रीगेट को ये क्या करता है, बाइंड करता है, तो इसकी वजह से क्या होता है, स्ट्रेंथ मिल जाती है, एक हार्डन मास आपको मिल जाता है।
तो सीमेंट एक्ट एज अ बाइंडिंग मटेरियल बिटवीन सैंड एंड कोर्स एग्रीगेट. सिमिलरली सैंड, तो सैंड का क्या रोल है कंक्रीट में? सैंड को एज अ फिलर मटेरियल यूज़ किया जाता है, जिसकी वजह से जो भी कंक्रीट में एयर वॉइड्स प्रेजेंट रहते हैं तो उसको रिमूव करने के लिए हम सैंड यूज़ करते हैं. और सैंड से क्या होता है, जो भी श्रिंकेज प्रोड्यूस होते हैं कंक्रीट में, तो उसे रिड्यूस करना है तो हम सैंड को यूज़ कर सकते हैं. तो ये दो फंक्शन है सैंड के, एक तो इट एक्ट एज अ फिलर मटेरियल और दूसरा टू रिड्यूस द श्रिंकेज इन कंक्रीट. तीसरा मटेरियल है कोर्स एग्रीगेट. जो मेजर स्ट्रेंथ कंक्रीट की होती है तो वो आपके कोर्स एग्रीगेट की वजह से होती है. तो इट एक्ट एज अ बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ द कंक्रीट एंड रिस्पॉन्सिबल फॉर स्ट्रेंथ. नेक्स्ट मटेरियल है वाटर. तो सबसे पहले हम सीमेंट, सैंड और एग्रीगेट को उसकी ड्राई मिक्सिंग करते हैं. ड्राई मिक्सिंग होने के बाद हम उसमें वाटर पोर करते हैं. जब वाटर पोर करने के बाद सीमेंट के साथ वाटर का रिएक्शन होता है, केमिकल रिएक्शन होता है, जिसकी वजह से पेस्ट बनता है, सीमेंट पेस्ट बनता है. और वो जो सीमेंट पेस्ट है वो आपके सैंड और एग्रीगेट को बाइंड करके रखता है. और जब ये सीमेंट पेस्ट हार्डन होता है तो एक आपको हार्डन मास मिल जाता है. तो वाटर का मेजर रोल क्या है, सीमेंट के साथ रिएक्ट होना और सीमेंट पेस्ट बनाना, और वो ये सीमेंट पेस्ट आगे जाके हार्डन कंक्रीट बन जाती है. सो दीज आर द इंग्रेडिएंट्स ऑफ कंक्रीट एंड द रोल ऑफ ईच मटेरियल. नाउ we will discuss some advantage and disadvantage of concrete. So here I will write advantages of concrete. Number one, so concrete has high compressive strength, Second one, so in case of concrete, the corrosion and weathering effect weathering effect are minimum. Next one, adaptability to take any form or shape. So this is the major advantage of the concrete. It can mold in any form or any shape. Next advantage is it has economical and little maintenance if required. So these are the some advantage of concrete. Similarly, we have to discuss some disadvantage of concrete. So first disadvantage is concrete is strong in compression but
weak in tension. So that steel reinforcement is required. This is the disadvantage of concrete. As the concrete is strong in compression, but it is weak in tension. So, in tension zone, we have to provide the steel reinforcement. Next one, contraction and expansion joints must be provided to avoid the development of crack in the structure due to shrinkage and moisture. So here we have to provide the contraction and expansion joint in the concrete structure to avoid the development of crack in the structure due to the shrinkage and moisture. This is the second disadvantage. Next disadvantage, concrete is disintegrated by sulfate and alkali attack. So this is the third disadvantage of concrete. तो सबसे पहले एडवांटेजेस ऑफ कंक्रीट में देखिए, तो हमें पता है कि कंक्रीट किससे बनता है. कंक्रीट इज मेड अप ऑफ सीमेंट, सैंड, कोर्स एग्रीगेट एंड वाटर. इट इज़ द मिक्सचर ऑफ दिस मटेरियल्स. तो मेजर स्ट्रेंथ जो रहती है वो आपके एग्रीगेट की रहती है. तो इसलिए जो कंक्रीट की कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ है वो हाई रहती है. तो ये एक एडवांटेज है. नेक्स्ट वन, करोजन एंड वेदरिंग इफेक्ट्स आर मिनिमम. जैसे कि कंक्रीट का जो करोजन है, वेदरिंग इफेक्ट है, तो वो कंक्रीट में मिनिमम देखने को मिलते हैं. उसके बाद तीसरा जो एडवांटेज है, अडेप्टिबिलिटी टू टेक एनी फॉर्म और शेप. तो कंक्रीट एक ऐसा मटेरियल है जिसको हम कौन से भी फॉर्म में या कौन से भी शेप में इसको हम बेंड कर सकते हैं, मोल्ड कर सकते हैं. तो ये एक कंक्रीट का बहुत ही इम्पोर्टेंट एडवांटेज है कि उसको हम कौन से भी फॉर्म या शेप में उसको मोल्ड कर सकते हैं. नेक्स्ट एडवांटेज, इट हैज़ इकोनॉमिकल एंड लिटल मेंटेनेंस इफ रिक्वायर्ड. तो कंक्रीट में जो कंक्रीट का जो स्ट्रक्चर रहता है तो वो इकोनॉमिकल रहता है एज़ कम्पेयर टू स्टील स्ट्रक्चर. और इसका जो मेंटेनेंस कॉस्ट है तो वो बहुत ही कम रहता है, क्योंकि कंक्रीट का जो भी स्ट्रक्चर है तो उसका लाइफ 100 ईयर्स या 50 ईयर्स इस तरह से रहता है. तो इसीलिए ये इकोनॉमिकल रहता है और इसका जो मेंटेनेंस है वो भी कम रहता है. उसके बाद अगर हम डिसएडवांटेज की बात करें तो डिसएडवांटेज में सबसे पहला डिसएडवांटेज ये है कि कंक्रीट जैसे कंप्रेशन में स्ट्रांग रहता है और टेंशन में वीक रहता है, तो उसकी वजह से क्या होता है, तो वो टेंशन को हमें कंपेंसेट करने के लिए स्टील रेनफोर्समेंट रिक्वायर्ड रहती है. तो ये उसका एक डिसएडवांटेज है. उसके बाद तो अगर हमने कंक्रीट स्ट्रक्चर में अगर एक्सपांशन या कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट प्रोवाइड नहीं किए तो कंक्रीट में क्रैक डेवलप होने के चांसेस रहते हैं. तो ये क्रैक क्यों डेवलप होते हैं,
श्रिंकेज या मॉइस्चर की वजह से स्ट्रक्चर में क्रैक प्रोड्यूस हो सकते हैं, तो ये एक उसका डिसएडवांटेज है। और लास्ट वन, कंक्रीट इज डिसइंटीग्रेटेड बाय सल्फेट अल्कली इफेक्ट। ये एक बहुत ही बड़ा डिसएडवांटेज है कि जब कंक्रीट का रिएक्शन अगर सल्फेट या अल्कली के साथ होता है तो उसकी वजह से जो कंक्रीट है वो डिसइंटीग्रेट हो सकता है, तो इसी वजह से ये एक उसका बहुत ही बड़ा एक डिसएडवांटेज है। सो दिस इज़ अबाउट एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज ऑफ कंक्रीट।